Now, let us proceed with the next situation. Here I am trying to explain you about angle of repose and angle of incline. This is an incline. At an angle of phi with horizontal, this is a rough inclined plane, a rough inclined plane. And over this rough inclined plane, we have got a block placed, and this block is having mass m. We have got a block of mass m placed over this rough inclined plane, and coefficient of friction between block and rough inclined plane is mu. Mu is coefficient of friction. Now, first of all, if this angle phi is greater than theta, that is angle of repose or the angle of incline, then what would be the acceleration of the block? If phi is greater than theta, or greater than alpha, that is angle of repose or angle of incline, then acceleration of block over the incline. What is acceleration of block over the incline? Now, this is the situation. Now, sabse pehli baat, if this phi is just equal to alpha, if phi is equal to alpha, block would just start moving with zero acceleration. Block just start moving with acceleration zero. While if, aage hum dekhenge, if phi is less than alpha, yadi yah phi less than alpha ho, this block would never move over incline. Block never move over the incline. Yah block is incline par move karega hi nahi. Yah block incline plane par move tabhi karega if this angle is greater than alpha, if this angle is greater than repose. और यदि यह एंगल ग्रेटर देन रिपोज है और यह ब्लॉक इस इंक्लाइन पर मूव करता है, तो मूव करते समय इसका एक्सीलरेशन क्या होगा, यह हमसे पूछा गया है. देखिए, अब हम समझाते हैं. वंस अगेन आई ड्रॉ फ्री बॉडी डायग्राम. इन ऑर्डर टू ड्रॉ फ्री बॉडी डायग्राम, आई विल रिप्रेजेंट all the external forces. Ek external force, its gravitational force, and it would act in vertically downward direction like this. Mg, this is gravitational force, and it would act in vertically downward direction like this. And another external force is normal reaction exerted by the inclined plane, and it would be perpendicular to incline. This, in this situation, normal reaction would act in this direction. This is the normal reaction.
this is the direction, it will have some magnitude, and mg will be in this direction. Hum trigonometry se ya basic geometry lagakar yaha baat samajh jayenge ki yaha angle phi hoga mg ka. Beside it, is there any other external force? Yes, there is one more external force. Since it's a rough inclined plane, hence this rough inclined plane would offer frictional force. Yeah, rough inclined plane frictional force offer karega. This block would accelerate in this direction down the inclined plane. The acceleration of the block is down the inclined plane in this direction. It's A. Since this block is moving in this direction, against the motion of the block, inclined plane would offer frictional force on the block against this motion, and this frictional force would be maximum frictional force. It would be equal to mu into n. Is jagah par jo frictional force lagega block ke upar, maximum frictional force would act, kyunki yah move kar raha hai, kinetic friction would act, and maximum kinetic friction is mu into n. Here mu is the coefficient of kinetic friction. Mu is the coefficient of kinetic friction. Ab this is the complete free body diagram. Now I need to frame the equations, I need to write the answer. Equation banane ke liye hame कोऑर्डिनेट एक्सेस चूज करना है और दो परपेंडिकुलर कोऑर्डिनेट एक्सेस के अलावा इक्वेशन बनाना है. हम कहते हैं एक कोऑर्डिनेट एक्सेस तो परपेंडिकुलर टू इंक्लाइन प्लेन होगी और दूसरी कोऑर्डिनेट एक्सेस अलोंग द इंक्लाइन प्लेन. हमें नॉर्मल रिएक्शन को रिजॉल्व करने की कोई आवश्यकता नहीं है क्योंकि यह परपेंडिकुलर टू इंक्लाइन प्लेन है. हमें फ्रिक्शन फोर्स के साथ कोई छेड़छाड़ करने की आवश्यकता नहीं है क्योंकि यह अलोंग द इंक्लाइन प्लेन. हम कोऑर्डिनेट एक्सेस इंक्लाइन प्लेन के परपेंडिकुलर और इंक्लाइन प्लेन के अलोंग लेना चाहते हैं. इस सिचुएशन में ये जो एमजी फोर्स है, एमजी फोर्स ग्रेविटेशनल फोर्स, दिस इज नाइदर अलोंग द इंक्लाइन नॉर परपेंडिकुलर टू इंक्लाइन, विल रिजॉल्व दिस ग्रेविटेशनल फोर्स इन टू परपेंडिकुलर डायरेक्शन अलोंग द टू चोजन कोऑर्डिनेट एक्सिस. हम एक और बार इस फ्री बॉडी डायग्राम को रीड्रॉ कर रहे हैं. इस बार हम एमजी को रिजॉल्व करके ही दिखाएंगे. यह ब्लॉक, इस ब्लॉक के ऊपर लगने वाला नॉर्मल रिएक्शन और यह फ्रिक्शनल फोर्स, इनको हमने कोई छेड़छाड़ नहीं करा. मैक्सिमम फ्रिक्शनल फोर्स लग रहा है, दैट इज म्यू इनटू एन, और हम एमजी को अब रिजॉल्व करके दिखा रहे हैं. एमजी का एक कंपोनेंट अलोंग द इंक्लाइन प्लेन और एक कंपोनेंट परपेंडिकुलर टू इंक्लाइन प्लेन. इस तरह से हमने एमजी को रिजॉल्व करके दिखाया. दिस इज एमजी कॉस फाई एंड दिस इज एमजी साइन फाई. इस तरीके से हमने इसे रिजॉल्व करके दिखा दिया. अब आप देखिए, हम कहते हैं नॉर्मल रिएक्शन इज इक्वल टू एम जी कॉस फाई. यह लिखा जा सकेगा, नॉर्मल रिएक्शन इक्वल टू एम जी कॉस फाई. और जो मैक्सिमम अवेलेबल फ्रिक्शनल फोर्स है जो वहां पर एक्ट कर रहा है, दैट इज म्यू इंटू एन, और एन की जगह पर मैं यह लिख दूंगा म्यू इंटू एम जी कॉस फाई. और हम कहते हैं ड्रैगिंग फोर्स इज एमजी साइन फाई. इस एमजी साइन फाई की वजह से यह ब्लॉक इंक्लाइन प्लेन के नीचे की तरफ ए एक्सीलरेशन से आ रहा है. दिस एमजी साइन फाई इज द ड्रैगिंग फोर्स. यह एमजी साइन फाई ही इस ब्लॉक को नीचे की तरफ ड्रैग कर रहा है, नीचे की तरफ एक्सीलरेट कर रहा है. इसकी वजह से यह एक्सीलरेट हो रहा है जबकि फ्रिक्शनल फोर्स उसको अपोज कर रहा है. हम कहेंगे एमजी साइन फाई माइनस एफ आर मैक्स इज
the net accelerating force, this must be equal to mass of block into acceleration of the block. हम यह equation लिख सकते हैं. And finally, Fr max की जगह पर यह मैं लिख देता हूँ, mg sin phi minus mu mg cos phi is equal to ma. Throughout mass m term cancel करा जा सकता है. और finally, I can always write acceleration is equal to g sin phi minus mu g cos phi. Or acceleration is equal to g into sin phi minus mu cos phi. This is the acceleration of the block. अब एक खास बात, यदि यह inclined plane smooth होता, if this inclined plane would be smooth, if mu is zero, तो इस inclined plane पर इस block का acceleration होता g sin phi. If it's smooth incline, mu is equal to zero. यदि यह स्मूथ इंक्लाइन होता और म्यू इक्वल टू जीरो होता तो एक्सीलरेशन होता जी साइन फाइ. बट इफ इट इज अ रफ इंक्लाइन प्लेन विथ फाइनाइट वैल्यू ऑफ म्यू, दिस एक्सीलरेशन इज जी साइन फाइ माइनस समथिंग. Means this acceleration is less than g sin phi. It means smooth inclined plane के ऊपर यह block maximum acceleration g sin phi से नीचे की तरफ गिरेगा, जबकि rough inclined plane होने से, friction full inclined plane होने से, फ्रिक्शन की वजह से, फ्रिक्शनल फोर्स की वजह से, अपोजिंग फोर्स की वजह से इस ब्लॉक का एक्सीलरेशन कम हो जाएगा. फ्रिक्शन इस ब्लॉक को, इसकी एक्सीलरेशन को कम कर देगा और इतने मैग्नीट्यूड से इसका एक्सीलरेशन कम कर देगा. यह ब्लॉक जब नीचे गिरेगा तो यदि स्मूथ होता तो कुछ ज्यादा ही वेलोसिटी से नीचे की तरफ गिरता, जबकि फ्रिक्शन होने की वजह से यह ब्लॉक धीरे धीरे नीचे गिरेगा, इसकी वेलोसिटी कम हो जाएगी, फ्रिक्शन इस ब्लॉक की एनर्जी को खाएगी, इस ब्लॉक की एनर्जी को कंज्यूम करेगी और फ्रिक्शन की वजह से एनर्जी लूज होगी. उस एनर्जी के लूज होने से यह इंक्लाइन प्लेन भी हल्का हल्का गर्म होएगा, इसका टेम्परेचर बढ़ेगा. यह ब्लॉक भी हल्का हल्का गर्म होएगा, इसका टेम्परेचर बढ़ेगा. वहां पर ब्लॉक की कम होती हुई ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी वो फ्रिक्शनल फोर्स की वजह से हीट एनर्जी में, दूसरी एनर्जी में कन्वर्ट होएगी. बिना फ्रिक्शन के यह ब्लॉक जी साइन फाइ, मैक्सिमम इस जी साइन फाइ एक्सीलरेशन से नीचे की तरफ गिरता, मगर फ्रिक्शन की वजह से यह एक्सीलरेशन कम हो गया है. कितना कम हो गया है वह मैंने पूरा सॉल्व करके दिखाया. जरा ध्यान से सिचुएशन को देखिए. मैं वंस अगेन एक और सिचुएशन समझाता हूं, एक और सिचुएशन बताता हूं. खास बात, यह ब्लॉक इस इंक्लाइन के ऊपर गिरेगा तभी जब इंक्लाइन का एंगल एंगल ऑफ रिपोज या एंगल ऑफ इंक्लाइन से अधिक होगा. यदि यह फाई की वैल्यू अल्फा के ठीक बराबर हो गई तो यह ब्लॉक जस्ट स्लाइड करना चालू करेगा और उसका जीरो एक्सीलरेशन के साथ नीचे की तरफ स्लाइड करेगा, कांस्टेंट वेलोसिटी के साथ नीचे की तरफ स्लाइड करेगा. और यदि एंगल ऑफ इंक्लाइन ये अल्फा से कम हो जाए तो ब्लॉक स्लाइड ही नहीं करेगा. मैं आगे इसी सिचुएशन पर एक प्रॉब्लम और देता हूं, पहले इसे नोट डाउन कर लो.
Now, let's further proceed with the next concept. Once again, an inclined plane with angle phi kept with a block of mass m over it. Coefficient of friction between block and rough inclined plane is mu. This is a rough inclined plane having angle phi with horizontal. This is a block of mass m, and coefficient of friction is mu. Now, here this angle phi is less than alpha. Angle of repose or angle of incline. So, what do you conclude? We conclude that this block would not move. Hence, block would not move. यह block move नहीं करेगा. Now, my question is, what minimum force along the incline is needed to move the block up or down? My question is, minimum force needed along the incline to move the block. Case 1, up. Case 2, down. यदि इस ब्लॉक को ऊपर ले जाना है तो मिनिमम फोर्स क्या होगी, और यदि इस ब्लॉक को नीचे ले जाना है तो मिनिमम फोर्स नीडेड क्या होगी? दिस इज द सिचुएशन, दिस इज द क्वेश्चन. अब देखिए, सबसे पहले इंक्लाइन प्लेन का जो एंगल फाई है वो एंगल ऑफ रिपोज से कम है. इंक्लाइन प्लेन का जब एंगल ऑफ फाई एंगल ऑफ रिपोज से कम है तो यह ब्लॉक इस पर सिर्फ ऐसा कैसे रखा रहेगा, और वहां पर फ्रिक्शन इस ब्लॉक को नीचे की तरफ मूव नहीं होने देगा, नीचे की तरफ एक्सीलरेट नहीं होने देगा. इस सिचुएशन में हम कहते हैं ये जो mg है, mg जो कि वर्टिकली डाउनवर्ड है, इस mg का एक कंपोनेंट नॉर्मल टू इंक्लाइन mg cos phi होता है, और अलोंग द इंक्लाइन mg sin phi होता है. एंड दिस mg sin phi इट्स नॉट सफिशियंट टू ड्रैग द ब्लॉक. यह जो mg sin phi है यह इस ब्लॉक को ड्रैग करने में, ब्लॉक को नीचे ले जाने में सफिशियंट नहीं है, और वहां पर फ्रिक्शन अवेलेबल फ्रिक्शन काफी अच्छा है, काफी अधिक है, जो इस ब्लॉक को नीचे नहीं जाने देता है. इस वजह से यह ब्लॉक नीचे नहीं जाएगा. अब हमसे पूछा गया है कि यदि इस ब्लॉक को नीचे की तरफ ले जाना है तो मिनिमम फोर्स कितना लगाना होगा इंक्लाइन प्लेन के लॉन्ग, और यदि इस ब्लॉक को ऊपर ले जाना है तब मिनिमम फोर्स क्या लगाना होगा. चलिए हम सॉल्व करते हैं. केस वन, टू स्लाइड द ब्लॉक अप द इंक्लाइन. इस ब्लॉक को इंक्लाइन के ऊपर ले जाने के लिए मैं यह ब्लॉक बना लेता हूं, इंक्लाइन बना लेता हूं. यह एंगल फाई है,
मैं mg को रिजॉल्व करके ही दिखाऊंगा। यह mg फोर्स है और इसे रिजॉल्व करके ही इंडिकेट कर देता हूं, दिस इज mg cos phi एंड दिस इज mg sin phi। और वहां पर एक नॉर्मल रिएक्शन भी होगी, दिस इज द नॉर्मल रिएक्शन, दिस इज द नॉर्मल रिएक्शन। नाउ इन ऑर्डर टू मूव और इन ऑर्डर टू स्लाइड द ब्लॉक अप द इंक्लाइन, हम एक फोर्स इस तरह से लगाएंगे, इस तरह से एक फोर्स लगाएंगे। और जब इस तरह से फोर्स लगाएंगे और यह ब्लॉक इंक्लाइन के ऊपर जाने की टेंडेंसी रखेगा, तो वहां पर फ्रिक्शनल फोर्स डाउन द इंक्लाइन, फ्रिक्शनल फोर्स नीचे की तरफ लगेगी, फ्रिक्शनल फोर्स इसे ऊपर जाने से रोकेगी, और ऊपर जाने से रोकने के लिए यह फ्रिक्शनल फोर्स नीचे की तरफ लगने लगेगी। ऐसे जरा देखिए सिचुएशन को। अब हम कहते हैं नॉर्मल रिएक्शन इज इक्वल टू एम जी कॉस फाई, नॉर्मल रिएक्शन एम जी कॉस फाई है टू जस्ट मूव द ब्लॉक अप द इंक्लाइन प्लेन, दिस फोर्स मस्ट बी ग्रेटर देन इक्वल टू एम जी साइन फाई प्लस एफ आर मैक्स फॉर मिनिमम कंडीशन ऑफ फोर्स, फॉर मिनिमम एफ दिस एफ मस्ट बी इक्वल टू एम जी साइन फाइव प्लस एफ आर मैक्स रहेगा म्यू इन टू एन। मैं ग्रेटर देन साइन हटा के इक्वालिटी ले लेता हूं, दिस वुड गिव अस द मिनिमम फोर्स कंडीशन, और म्यू एन की जगह पर फिर एन की वैल्यू रख देता हूं, दिस फोर्स मस्ट बी इक्वल टू एम जी साइन फाइव प्लस म्यू एम जी कॉस फाइव, और दिस फोर्स दिस मिनिमम वैल्यू ऑफ फोर्स मस्ट बी एम जी इंटू साइन फाइव प्लस म्यू कॉस फाइव, दिस इज द मिनिमम वैल्यू ऑफ फोर्स in order to move the block up the incline. This is the case 1. Now case 2, let me solve case 2 itself. Case 2, to slide the block down the inclined plane, इस ब्लॉक को यदि इंक्लाइन प्लेन के नीचे की तरफ ड्रैग करना है, दिस इज द इंक्लाइन प्लेन हैविंग एंगल फाइव, ऑन दिस वी हैव गॉट द ब्लॉक। वंस अगेन मैं mg को रिजॉल्व करके ही दिखाऊंगा, हियर वी हैव गॉट mg, और इस mg को रिजॉल्व करके ही दिखाया, mg cos phi mg sin phi, और नॉर्मल रिएक्शन, नॉर्मल रिएक्शन की वही वैल्यू होगी, नॉर्मल रिएक्शन की वैल्यू में कोई फर्क नहीं पड़ेगा, दिस इक्वेशन येट होल्ड, mg नॉर्मल रिएक्शन इक्वल टू mg cos phi। अब जब इसे नीचे की तरफ ड्रैग करना है, तो नीचे की तरफ ड्रैग करने के लिए हमें एक एक्सटर्नल एडिशनल फोर्स इस तरह से लगाना होगा, तो यह ब्लॉक नीचे की तरफ ड्रैग होएगा, और जब यह नीचे की तरफ जाएगा, नीचे की तरफ ड्रैग होएगा, तो फ्रिक्शनल फोर्स
इसकी डाउनवर्ड मोशन को अपोज करेगी और डाउनवर्ड मोशन को अपोज करने के लिए फ्रिक्शनल फोर्स वुड स्टार्ट एक्टिंग इन अपवर्ड डायरेक्शन अलोंग द इंक्लाइन लाइक दिस। इस तरीके से अपवर्ड डायरेक्शन में फ्रिक्शनल फोर्स लगने लगेगी। नॉर्मल रिएक्शन इक्वल टू एमजी कॉस अल्फा। अब दिस फोर्स, दिस डाउनवर्ड फोर्स मस्ट बी ग्रेटर देन इक्वल टू, अब देखिए एफ आर अपोजिंग फोर्स है, इट मस्ट बी ग्रेटर देन इक्वल टू और आई से एफ प्लस एमजी साइन अल्फा, एमजी साइन फाइव मस्ट बी ग्रेटर देन इक्वल टू एफ प्लस एमजी साइन फाइव मस्ट बी ग्रेटर देन इक्वल टू एफ आर मैक्स, और एफ आर मैक्स की जगह पर मैं म्यू एन लिखूंगा, एफ आर मैक्स की जगह पर मैं म्यू एन लिखूंगा और एन की जगह पर यह वैल्यू, सो एफ प्लस एम जी साइन फाइव मस्ट बी ग्रेटर देन इक्वल टू म्यू इन टू एम जी कॉस फाइव, और दिस फॉर मिनिमम कंडीशन मैं इक्वालिटी साइन हटा के मैं ग्रेटर देन साइन हटा के इक्वालिटी साइन ले लूंगा, सो द मिनिमम फोर्स टू ड्रैग इट वुड बी म्यू एम जी कॉस फाइव माइनस एम जी साइन फाइव, दिस इज द मिनिमम फोर्स नीडेड टू स्लाइड द ब्लॉक डाउन द इंक्लाइन प्लेन। उस ब्लॉक को इंक्लाइन प्लेन के नीचे लाने के लिए इतनी मिनिमम फोर्स नीडेड होगी। अब देखिए ब्लॉक को ऊपर ले जाने के लिए फोर्स हमें यह चाहिए थी एम जी इंटू म्यू कॉस अल्फा प्लस साइन अल्फा, और इधर एम जी इंटू म्यू कॉस अल्फा माइनस साइन अल्फा, और यह फोर्स हमें एडिशनल फोर्स तब लगानी होगी जब यह एंगल ऑफ इंक्लाइन एंगल ऑफ रिपोज से कम होता। इन दैट केस यह जो एम जी साइन अल्फा है यह इस ब्लॉक को नहीं नीचे ले जा पाएगी, नीचे ले जाने के लिए हमको एडिशनली इतनी फोर्स और लगानी होगी, तभी वह ब्लॉक नीचे आएगा, और ऊपर ले जाने के लिए हमें इस डायरेक्शन में इस तरह से इतनी मिनिमम फोर्स लगानी होगी तब यह ब्लॉक ऊपर जाएगा। लर्न द सिचुएशन, जरा ध्यान से इसे नोट डाउन करें और मैं आगे की बात समझाता हूं, प्लीज।